Well, so let's begin with chapter number 9 of English, and the name of the chapter is Birds of Paradise, right? So basically this is a poem, ये एक poem है जिसमें हमें birds के बारे में बताया गया है, राइट? सो जल्दी से इस poem को पढ़ते हैं और देखते हैं कि birds के बारे में हमें कैसे क्या क्या चीज़ें इस poem में बताई गई हैं. So let's begin. Golden winged, silver winged, winged with flashing flame, such a flight of birds I saw, birds without a name. कि birds जो है वो golden winged है, कुछ silver winged है, right? Winged with flashing flame, वो सभी flashing flame से winged है. Such a flight of birds I saw, birds without a name. कि मुझे birds का एक ऐसा ग्रुप मिला जिनके wings बहुत ही ज़्यादा golden, सिल्वर या फिर ब्राइट थे, राइट? और उन बर्ड्स का कोई भी नाम नहीं था. आफ्टर दैट, सिंगिंग सॉन्ग्स इन देयर ओन टंग, सॉन्ग ऑफ सॉन्ग्स दे केम. अब कि वो लोग अपनी ही भाषा में कोई ना कोई गाना गाए जा रही थी, राइट? सॉन्ग ऑफ सॉन्ग्स दे केम, और वो कोई सा भी गाना हो सकता है जो कि वो सब गा रही थी, राइट? After that, one to another calling, each answering each, one to another calling. In their proper speech, high above my head they wheeled, far out of reach. कि वो एक दूसरे को आवाज लगा रही थी, एक दूसरे को बुला रही थी, और शायद जिसको वो आवाज लगा रही थी वो पलट के भी उसे जवाब दे रही थी, राइट? इन देयर प्रॉपर स्पीच, वो अपनी प्रॉपर स्पीच में आपस में अच्छे से बातें कर रही थी. हाई अबव माई हेड दे व्हील्ड, और वो मेरे सिर के ऊपर लगातार घूम रही थी, राइट? फार आउट ऑफ रीच, पर वो मेरे सिर के ऊपर जरूर थी पर मैं उन्हें पकड़ नहीं सकता था, वो किसी की भी पहुंच से बिल्कुल बाहर होती थी, राइट? ऑन विंग्स ऑफ फ्लेम दे वेंट एंड केम विद अ कैंडेंस्ड क्लैंग देयर सिल्वर विंग्स रैंग. उसी के बाद जो विंग्स ऑफ फ्लेम है, दे वेंट एंड केम, विंग्स ऑफ फ्लेम वेंट एंड केम, जो उनके विंग्स हैं वो कभी ऊपर होते हैं कभी नीचे होते हैं, राइट? विद द कैंडेंस्ड क्लैंग देयर सिल्वर विंग्स रैंग. इसी तरीके से जो उनके सिल्वर विंग्स हैं वो अपना काम करते रहते हैं. द विंड इट whistled through their wings where in heaven they sang. तो जो विंड है, whistled through their wings, की हवा भी उनके विंग्स से आवाज करती है टकराकर. where in heaven they sang, और वो बिल्कुल आसमान में ऊपर जाकर, ऊपर यानी कि हेवन की तरफ जाकर वो अपना गाना गाती है, राइट? आफ्टर दैट दे फ्लैश्ड एंड दे डार्टेड अ व्हाइल बिफोर माइन आईज. अब उन्होंने फ्लैश एंड डार्टेड अ व्हाइल बिफोर माइन आईज, कि उन्होंने मेरी आंखों की जो चमक थी उसको देखा और मेरी तरफ निशाना लगाया. Mounting, mounting, mounting still in haste to scale the skies. अब धीरे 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 करके वो और ऊपर उड़ना चाहती थी ताकि वो स्काई की किसी भी लिमिट को क्रॉस कर पाए. Birds without nest on earth, birds of paradise. कि इन बर्ड्स का शायद कोई घर नहीं है, शायद कोई नेस्ट इन्होंने अपने लिए नहीं बनाया हुआ है अर्थ पर, इसीलिए हम इन्हें बर्ड्स ऑफ पैराडाइज के नाम से जानते हैं, राइट? So this was the poem in which the birds have been described beautifully by a boy, and it is composed by Christina Rosset. So I hope you all are clear with this. You all learned something from this. So thank you so much and have a great day ahead.